हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल मेडिसिन फार्मा में। हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे गिलंटा सिरप के बारे में। इस सिरप के क्या यूज हैं, क्या साइड इफ़ेक्ट्स हैं, क्या एमआरपी है, क्या इसकी डोजेज है, मैं आज आपको फुल जानकारी दूंगा हिंदी में। तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को दबाएं, जिससे आपको हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, ये सिरप जो है गिलंटस BM सिरप है। इसकी पैकिंग के बारे में बात करते हैं हम। ये कांच की बोतल आती है 100 ml की। इसका जो कंपोजिशन होता है वो मैं आपको दिखाता हूँ। इसमें होता है ट्राबुटालिन सल्फेट एंड ब्रोमोहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड सिरप। अब हम बात करते हैं ट्राबुटालिन सल्फेट की। ट्राबुटालिन सल्फेट जो होता है, ये जो हमारी सांस नली होती है उसको खोलता है। और फ्रेंड्स, जो ब्रोमोहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड होती है वो जो हमारी बलगम होती है उसको पतला करता है। तो ये खांसी का बहुत ही अच्छा सिरप है। ये सबसे ज़्यादा बिकने वाला सिरप है। और मैं आपको बताऊं फ्रेंड्स, ये आपको हर केमिस्ट की दुकान पे आसानी से मिल जाएगा। फ्रेंड्स, अब हम बात कर लेते हैं इसकी डोज के बारे में। तो ये एडल्ट डोज जो होती है 5 ml TDS, सुबह दोपहर शाम। और इसकी डोज के बारे में बात करें तो ये हर एज के हिसाब से अलग अलग इसकी डोज होती है। तो एक बार अपनी नज़दीकी डॉक्टर से इसके बारे में अवश्य जानकारी ले लें, तभी इसका यूज करें। अब हम बात करते हैं इसकी पैकिंग की। ये 100 ml का होता है और इसकी जो MRP होती है फ्रेंड्स, वो 87 रुपये 97 पैसे है, जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। हेलो फ्रेंड्स, अब हम बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। प्राय इसके साइड इफ़ेक्ट बहुत ही कम होते हैं, फिर भी अगर इसकी ओवरडोज हो जाती है तो व्यक्ति को सुस्ती और नींद आती है। ये इसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं। फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसी लगी? अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।